के रोटर में ये बैक बैरिंग लगा रहे हैं, फ्रंट बैरिंग की बात नहीं कर रहे हैं, ये बैक बैरिंग लगा रहे हैं। तो इसमें आपको ध्यान देना है, नहीं तो इसमें आवाज आ जाएगी। आपको क्या करना है, जब बैरिंग आप लगाए तो जैसे इस पे बैरिंग रख देना है, इसको सेट करना है। तो आपको चोट यहाँ बाहर नहीं मारना है, ये बीच वाले रिंग पे मारना है। उसके लिए आपको इस तरह का टूल्स लेना है और इसे किसी से पकड़ा के इसको सपोर्ट ले लेना है। उसके बाद आप इस पे रखेंगे और इसको मारेंगे तो देखेंगे ये इसके बराबर हो गया, सेट हो गया है। अब इसमें आवाज नहीं आएगी। अगर आप यहाँ बाहर चोट मार देते तो इसमें बैरिंग में जो जाली लगी होती है टूट जाती और आवाज आ जाती है। ये बैरिंग के जो बैक बैरिंग लगाते हैं, इसके लिए आपको ये इंफॉर्मेशन है।